जब भी आप किसी से बात करें तो अपने हाथ और पैर कंट्रोल में रखें। टेक्निक नंबर 7, लिमिट द फिजिट। लिमिट द फिजिट का मतलब है कि जब आप किसी से बात करें तो अपने बॉडी मूवमेंट्स को काम एंड कंट्रोल में रखिए। जब आप लोगों के सामने सीधे खड़े होकर बिना इधर उधर देखे फोकस के साथ उनसे बात करते हैं, तब आप लोगों को ज़्यादा कॉन्फिडेंट एंड ट्रस्टवर्दी लगते हैं। आपने देखा होगा कि जितने भी सक्सेसफुल लोग होते हैं, जैसे कि इलॉन मस्क, बिल गेट्स एंड स्टीव जॉब्स, वो हमेशा जब भी स्टेज पर बोलते हैं वो सीधे खड़े होते हैं, जिससे वो कॉन्फिडेंट दिखते हैं और वो अपने हाथों का अच्छे से इस्तेमाल करते हैं, जिससे वो अपनी बातें ऑडियंस को अच्छे से समझा पाते हैं, अच्छे से बता पाते हैं। और इसी टेक्निक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।